Hello everyone, this is Saitpreet Kamal. I'm a lecturer at Mehrton Polytechnic College, Jalandhar. Today, I will be discussing with you the subject details of computer programming using C. But before starting with the subject details, I would like to share an important information that is related to Mission Fateh, the campaign run by Government of Punjab. And it says that we should wash our hands frequently, use a mask and use sanitizer, and along with that maintain the social distancing rules so that we could win against this COVID-19 situation. So let's quickly move upon to the control structure in C. That is the today's topic. Control structure means that in C language, as previously in the previous lectures, we have discussed about different instructions like how to write a program, how to simply use the printf, the scanf, and the input functions, the output functions, and all these things, how formatted functions can be used, how unformatted functions can be used. Now, we will discuss about the control structure. That is how we can control our program by using which terms, and that is basically decision making capabilities. That is the program. Agar aap C language ka program use karte ho, to uske andar aapke paas decision making capabilities hain. To matlab ki agar aap do mein se kisi ek ko chunna chahte ho, char mein se kisi do ko chunna chahte ho, is tarah se aap koi decision lena chahte ho ki is situation mein kya karna chahiye, yes karna chahiye, no karna chahiye, ya koi cheez aapka greater than, less than, equal to, ya is तरह से कुछ भी आप comparisons करना चाहते हो, तो all these possibilities are there in C language. ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं decision making capabilities, and they are basically या decision making जो statements होती हैं, उन्हें हम बोलते हैं control statements. तो हमारे पास different different statements हैं जो decision making में हम लोग use करते हैं. If statement है, switch, controlled and all बहुत सारी हैं. तो हम देखते हैं कि कौन-कौन सी हैं control statements in C language. सबसे पहले हैं हमारे पास decision making statements, then our loop control statements, then is case control statements, and one more is there, that is jump statements. तो हमारे पास चार तरह की control statements जो हैं, वो हमारे पास allowed होती हैं यहाँ पे, जिनको हम use कर सकते हैं अपनी C language programming में. तो आज के lecture में हम लोग जो हैं, वो सिर्फ discuss करेंगे about the decision making statements, जो control statements हैं हमारी decision making वाली, हम सिर्फ उनके बारे में बात करेंगे ताकि आपको बहुत अच्छे से वो सारी चीजें जो हैं वो क्लियर हो जाए. तो सबसे पहले वी विल डिस्कस अबाउट सिंपल इफ स्टेटमेंट. अगर मैं इफ स्टेटमेंट की बात करूं, अगर हम नॉर्मल इफ स्टेटमेंट की बात करें इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर, तो इफ का मतलब क्या होता है? इफ का मतलब होता है अगर, राइट? तो इसका मतलब कि अगर मैं बात कर रही हूँ सी लैंग्वेज के अंदर इफ स्टेटमेंट को यूज करने की, और मैं बोल रही हूँ कि जो इफ स्टेटमेंट है वो हम तब यूज करते हैं जब हमने कोई डिसीजन लेना होता है. तो अगर मैं नॉर्मल लैंग्वेज में आप लोगों से बात कर रही हूँ कि इफ यू विल डू दिस देन आई विल मार्क योर प्रेजेंट, अगर तुमने ये काम किया तो मैं तुम्हारी प्रेजेंट लगाऊंगी, राइट? तो इफ का मतलब हुआ अगर, राइट? तो मतलब कि अगर हमने इसको सी लैंग्वेज के अंदर यूज करना है तो तब भी वहां पे भी ये चीज इसी तरह से वर्क आए, इसी तरह से हम काम करवाएंगे इस चीज के साथ कि इफ के साथ हम लगाएंगे कोई एक्सप्रेशन. एक्सप्रेशन मतलब कोई भी डेटा लगा सकते हैं, कोई भी एक्सप्रेशन लगा सकते हैं, कोई भी वैल्यू चेक लगा सकते हैं कि अगर ये जो एक्सप्रेशन लिखा है वो ट्रू है तो आप ये काम करो, अगर नहीं ट्रू है तो छोड़ दो उसको, राइट? तो मतलब ये देखिए, अगर हम सिंटेक्स की बात करें, सिंटेक्स क्या चीज होती है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि सिंटेक्स वो टर्मिनोलॉजी है जो हम लोग यूटिलाइज करते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर, किस तरीके से आपने उस स्टेटमेंट जो आपको बताई गई है उसे यूज करना है, उसका तरीका क्या है, उसमें कहाँ पे कॉमा लगना है, उसमें कहाँ पे ब्रैकेट्स लगनी है, उसमें कहाँ पे जो है वो सेमीकॉलन लगना है, उसमें कहाँ पे कौन सी चीज जो है वो किस तरह से यूज होनी है, वो हम लोग यहाँ पे देखते हैं. तो वो सिंटेक्स होता है कि एक तरह से जो इफ है दैट इज अ कीवर्ड इन दिस सी लैंग्वेज. ठीक है, तो हम सिंटेक्स की बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, इफ हमने राउंड ब्रैकेट्स में लिखना है एक्सप्रेशन, तो ये एक्सप्रेशन वो होगा जिसे हम देखना चाहते हैं कि वो ट्रू है. अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू है तो स्टेटमेंट वन को एग्जीक्यूट करो, नहीं तो आगे चले जाओ.
एक ही कंडीशन है हमारे पास, दूसरी कंडीशन नहीं है. अगर स्टेटमेंट ट्रू होगी तो जो स्टेटमेंट के साथ अगर एक्सप्रेशन ट्रू होगा तो उस स्टेटमेंट, यहाँ पे हमने जो स्टेटमेंट लिखी है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी, नहीं तो जो इसके साथ वाली स्टेटमेंट होती है वो स्किप हो जाती है. अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू होगा तो आपका जो कंट्रोल है प्रोग्राम का वो नेक्स्ट लाइन में जाएगा. अगर ये एक्सप्रेशन फॉल्स होगा तो आपका जो कंट्रोल है वो अनदर लाइन में चला जाएगा, एक लाइन छोड़ के, मतलब एक लाइन को निग्लेक्ट कर देगा, नेक्स्ट लाइन में चला जाएगा, राइट. तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट्स हैं वो क्लैरिटी के लिए यहाँ पे लिखी हुई है. यहाँ पे मल्टीपल स्टेटमेंट्स भी हो सकती हैं, यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखी है, यहाँ पे 2, 3, 4 कितनी भी स्टेटमेंट्स हो सकती हैं. और अगर एक से ज्यादा स्टेटमेंट होगी तो हमें वहां पे जो कर्ली ब्रेसेस हैं वो लगाने पड़ेंगे. यहाँ पे देखिए, जैसे अगर मैंने यहाँ पे एक्सप्रेशन लिखा, इफ एक्स इज लेस देन इक्वल टू 2, अगर आपका x जो है वो लेस देन और इक्वल टू 2 है, तो कर्ली ब्रेसेस में 2 स्टेटमेंट्स मैंने लिखी तो उनको आप एग्जीक्यूट कर दो. अगर ये स्टेटमेंट फॉल्स है, अगर ये एक्सप्रेशन फॉल्स है, तो इस ब्रैकेट से सीधा, इफ की ब्रैकेट से बाहर निकल जाओ और स्टेटमेंट 3 पे जो भी लिखा हुआ है उसे एग्जीक्यूट कर दो. एज सिंपल एज दैट. तो इसका मतलब अगर इफ एक्सप्रेशन के साथ हमारे पास एक स्टेटमेंट लिखी हुई है तो हम क्या करेंगे, एक स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट, तो एक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी जो विदाउट एक्सप्रेशंस वाली है, राइट. जो जिसमें हम लोग अपना जो स्टेटमेंट है उसको यूज, एक स्टेटमेंट को हम लोग उसमें यूज कर रहे हैं. और अगर एक से ज्यादा स्टेटमेंट्स हैं तो हमें कर्ली ब्रेसेस लगाने पड़ेंगे, अदरवाइज हम लोग वो स्टेटमेंट को यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है. तो जैसे ये देखिए, इफ कंडीशन है, अगर ट्रू होगी तो ये वाला ब्लॉक वर्क करेगा, अगर फॉल्स होगी तो नेक्स्ट ब्लॉक. ये जो होगी हमारी सिंपल इफ स्टेटमेंट. तो इसके बाद आती है इफ एल्स स्टेटमेंट. इफ एल्स स्टेटमेंट का क्या मतलब है कि अगर ये टेस्ट एक्सप्रेशन, जैसे नॉर्मल हम इफ स्टेटमेंट की बात करते हैं तो उसमें सिर्फ एक एक्सप्रेशन चेक होता है. अगर एक एक्सप्रेशन ट्रू है तो आपकी पहली स्टेटमेंट जो आपने लिखी है या आपने अगर ब्रैकेट्स लगाई हैं तो उसके अंदर जितनी भी स्टेटमेंट्स हैं वो सारी की सारी एग्जीक्यूट होंगी, अदरवाइज वो ब्रैकेट से बाहर निकल जाएगा. दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास. जो दूसरा ऑप्शन है हमारे पास वो आता है एल्स कंडीशन में, कि अगर हम ये चाहते हैं कि इफ दिस इज ट्रू तो ये काम हो, नहीं तो दूसरा काम हो, तो हम वो स्पेसिफाई कर दें वहां पे कि इस तरह से वो काम जो है वो परफॉर्म हो रहा है. इफ कंडीशन अगर वो ट्रू है तो इफ ब्लॉक के अंदर जितनी भी स्टेटमेंट्स लिखी हैं वो सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी. अगर ये इफ कंडीशन वाला एक्सप्रेशन फॉल्स है तो एल्स के अंदर, एल्स वाले ब्लॉक के अंदर जितनी भी स्टेटमेंट्स लिखी हैं वो सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी. तो यहाँ पे हम देखते हैं, ये देखिए, ये है सिंटेक्स. इफ दिस टेक्स्ट एक्सप्रेशन इज ट्रू, तो यहाँ पे जो भी स्टेटमेंट्स लिखी होंगी ट्रू वाली, जो ट्रू एक्सप्रेशन के ट्रू होने पे जो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होनी चाहिए वो इस ब्रैकेट में लिखेंगे हम लोग. उसके बाद लिखेंगे एल्स. यहाँ पे एल्स जो है ये स्मॉल ई जो है वो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे. तो एल्स फॉल्स ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट्स जो है वो यहाँ पे आ जाएंगी. तो इन दोनों में से, मतलब अब कोई ना कोई एक स्टेटमेंट जो है वो जरूर एग्जीक्यूट होगी ही होगी. तो अब यहाँ पे देखते हैं एग्जाम्पल के साथ इसको देखते हैं कि कैसे ये काम करता है. हैश इंक्लूड stdio.h int main या void main हमने यहाँ पे लिखा. यहाँ पे लिखा int num. अगर num num है, उसकी वैल्यू हमने यहाँ पे 19 दे दी. तो एक तरीका तो ये है कि हम यहाँ पे उसकी वैल्यू प्रोग्राम के अंदर हम दे सकते हैं. दूसरा तरीका क्या है, यहाँ पे हम int num को यहाँ पे declare करें और उसके बाद printf के साथ उसकी value, printf और scanf के साथ उसकी value को enter करवा लें. तो यहाँ पे क्या होगा, if num is less than 10, अगर ये जो number जो num हमने variable लिखा है integer type का, अगर उसकी value 10 से less है तो क्या प्रिंट करेंगे, द वैल्यू इज लेस देन 10. अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो इसका मतलब नम की वैल्यू 10 से लेस है, तो क्या होगा, आउटपुट पे प्रिंट क्या हो जाएगा, द वैल्यू इज लेस देन 10. नहीं तो क्या होगा, द वैल्यू इज ग्रेटर देन 10. तो इन दोनों में से, मतलब अगर ये स्टेटमेंट ट्रू होगी तो ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएगी, अगर ये स्टेटमेंट फॉल्स होगी तो ये दूसरी स्टेटमेंट जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी, राइट. उसके बाद नेक्स्ट आ गया था हमारा नेस्टेड इफ एल्स स्टेटमेंट. अब नेस्टेड इफ एल्स का क्या मतलब है कि कई बार हमारे पास इस तरह का क्वेश्चन आता है जिसमें हमें एक से ज्यादा एल्स की जरूरत पड़ती है या हम ज्यादा कंडीशंस यूज करना चाहते हैं, तो उस टाइम पे हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं
जैसे हमने स्टार्टिंग में लिखा stdio.h void main और वो स्टार्ट किया, उसके बाद हम क्या लिख रहे हैं, int num is equals to 1. फॉर एग्जाम्पल नम की वैल्यू जो है वो हमने यहाँ पे 1 दे दी. अब यहाँ पे हम कंडीशन क्या चेक कर रहे हैं कि क्या नम की वैल्यू लेस देन 10 है. इफ इट इज लेस देन 10 तो हम एक दूसरी कंडीशन साथ में लगा रहे हैं. तो अगर ये लेस देन 10 है तो फिर चेक करो कि क्या नम की वैल्यू डबल इक्वल टू 1 है. मतलब डबल इक्वल टू मीन्स उसकी वैल्यू इक्वल टू 1 है तो हम प्रिंट करेंगे जो भी नम की वैल्यू है. अगर उसकी वैल्यू इक्वल टू 1 है तो वो प्रिंट हो जाएगा कि उसकी वैल्यू इक्वल टू 1 है. नहीं तो क्या प्रिंट होगा, द वैल्यू इज ग्रेटर देन 1. और अगर ये कंडीशन फॉल्स हुई तो ये कोई भी स्टेटमेंट ये वाली बीच वाली वर्क नहीं करेगी. अगर ये स्टेटमेंट फॉल्स हुई तो वो डायरेक्टली इस एल्स पे आएगा और यहाँ पे वो वैल्यू जो है वो शो कर देगा द वैल्यू इज ग्रेटर देन 10. तो दिस इज अबाउट द नेस्टेड इफ एल्स स्टेटमेंट. सो आज हम लोगों ने जो डिस्कस किया दैट वॉज अबाउट सिंपल इफ स्टेटमेंट, इफ एल्स स्टेटमेंट और नेस्टेड इफ स्टेटमेंट. सो आई होप इट इज ऑल क्लियर टू यू. इफ देर विल बी एनी डाउट्स वी विल बी टेकिंग देम इन द live session. Okay, so till then take care, bye bye.